ओ नो ये देखो, यहाँ पर तो दो जंगली जानवर आए हुए हैं। ओहो ये तो डायनासोर हैं, ये देखो कितने खतरनाक डायनासोर हैं। ओ नो ये देखो, गुड़िया को खाने की कोशिश कर रहे हैं। ओ नो किसी की हेल्प लेनी पड़ेगी। देखते हैं यहाँ पर क्या चीज है जिससे हेल्प इनको गोली मारते हैं। वाह ये देखो, यहाँ पर तो बहुत प्यारी सी बंदूक है दो। वाह ये देखो बहुत ही बढ़िया बढ़िया बंदूक है। वाह चलो इस बंदूक से इनको गोली मार देते हैं। ये देखो कितनी प्यारी बंदूक है। वाह ये देखो बहुत ही खतरनाक डायनासोर है, मारो इसको गोली मारो। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बहुत ही प्यारी बंदूक है। वाह इसको भी मारते हैं। ये देखो यहाँ पर तो एक और बंदूक है। वाह चलो गोली मारो। वाह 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 बहुत बढ़िया बंदूक है। वाह ये देखो गुड़िया को परेशान कर रहे थे। थैंक यू हमारी हेल्प करने के लिए। वाह कोई बात नहीं गुड़िया, हम तो हेल्प करने के लिए आए हुए हैं। वाह ये देखो बहुत ही प्यारी प्यारी गुड़िया है। वाह वो ये देखो यहाँ पर तो एक बिल्ली पे एक आदमी भी बैठा हुआ है। वाह ओ ये क्या है। ओ नो ये तो जेसीबी लगती है। ओ नो ये देखो जेसीबी को बड़ी वाली स्नेक कोबरा स्नेक ने ये देखो उल्टा करके इसको बंदी बनाया हुआ है। ओ नो अभी तुम की भी पिटाई करते हैं। वाह ये देखो इस बंदूक से स्नेक को मार देते हैं गोली। हाँ मुंह पे गोली मारो इसको गोली मार। वाह बहुत बढ़िया, अब इस बंदूक से इसको पीछे से गोली मारते हैं। वाह मार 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 मार। वाह ये देखो कितनी प्यारी बंदूक है। ये देखो जेसीबी को उल्टा करके बंदी बनाया हुआ था, इसको सीधा करते हैं। वाह ये देखो बहुत ही बड़ी वाली जेसीबी है। वाह थैंक यू हथियार मेरी हेल्प करने के लिए। ये देखो डायनासोर आए हुए थे गुड़िया को परेशान करने के लिए, इनको हमने मार दिया है। वाह बहुत बढ़िया, ये देखो स्नेक तो मर गए हैं, इसको भी हम फेंक देते हैं। ओ नो ये क्या। ओ नो ये देखो यहाँ पर तो डंपर ट्रक उल्टी हो गई है। ये देखो नीचे तो बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं इस डंपर ट्रक के नीचे। ओ नो ये देखो शेर ने ऐसा किया है। ओ नो शेर ने यहाँ इनको नीचे दबा दिया। ओ नो शेर की भी पिटाई करते हैं। ओ वाह ये देखो यहाँ हथियार पड़ा हुआ है, चलो इससे शेर को मारते हैं। मारो शेर को। वाह बहुत बढ़िया हथियार है। ये देखो शेर तो मर गया है। चलो डंपर ट्रक को यहाँ से उठाते हैं और नीचे देखते हैं कौन कौन फंसा हुआ है। ओ यहाँ तो बहुत सारे लोग फंसे हुए थे। ये देखो डक भी फंसी हुई थी, मेढक भी। ओहो यहाँ तो मछलियां भी। ये देखो डोगी छोटा हुआ। यहाँ तो बहुत सारे लोग फंसे हुए थे, शेर ने इनको यहाँ पर बंदी बनाया हुआ था। चलो इनको डब्बा ट्रक पे लोड करते हैं, उनको घर भेज देते हैं इधर से। वाह ये देखो बहुत सारे लोग फंसे हुए थे, इसी डब्बा ट्रक पे लोड करते हैं। चलो चलो जल्दी जल्दी लोड करते हैं। वाह बहुत बढ़िया, चलो डब्बा ट्रक इनको घर में ले जाओ, अपनी अपनी मम्मी के पास ले जाओ इनको। वाह बहुत ही गंदा शेर था। ये देखो इसको हमने मार दिया है इधर से, चलो इसको यहाँ से दरिया में फेंक देते हैं। वाह वो ये देखो यहाँ पर ट्रक, ये देखो यहाँ तो रूस्टर भी है। ओ नो ये गुड़िया भी है। ये ट्रक इनको कहाँ लेके जा रहा है, ये तो ट्रैक्टर है। ओहो ओ ये देखो इनको गेंडा कहीं लेके जा रहा है। ओ नो ये देखो गेंडा इनको कहाँ लेके जा रहा है, ये तो मेरी गुड़िया है। ये देखो रूस्टर भी है। ओ नो गेंडे तुम इनको कहाँ लेके जा रहे हो, गेंडे तुम भी तुम्हारी अभी पिटाई करवाते हैं, तुमको गोली मरवाते हैं। देखते हैं कौन है यह गोली मारने के लिए। ओ वाह ये देखो यहाँ पर तो एक जेसीबी भी है। वाह क्रेन, यहाँ देखो क्रेन के पास तो एक गन भी है। वाह ये तो बहुत बढ़िया गन है, छोटी वाली गन। वाह चलो इससे गेंडी को गोली मारते हैं। वाह मारो गोली इसको। वाह वाह बहुत ही प्यारी बंदूक है। थैंक यू जेसीबी मुझे गन देने के लिए। वाह तुम्हारी गन तो बहुत अच्छी है। वाह ये देखो ये गेंडा इनको कहाँ लेके जा रहा था, जंगल में लेके जा रहा था, ये तो इनको खाने वाला था। वाह ये देखो इनको नीचे उतार देते हैं। ये क्या मुर्गे, तुम तो नीचे गिर गए। वाह वाह बहुत बढ़िया आवाज निकालते हो मुर्गे तुम तो। वाह ट्रैक्टर को लेके जा रहा था, मेरी वाली ट्रैक्टर को। वाह थैंक यू जेसीबी मेरी हेल्प करने के लिए। वाह ओ नो ये देखो यहाँ पर तो एक ट्रेन उल्टी हो गई है। ओ ये देखो जेसीबी तो इसकी हेल्प कर रही है, चलो मैं भी इसकी हेल्प करता हूँ। जेसीबी इसको सीधा कर दो। ये देखो ट्रेन बहुत बड़ी ट्रेन है। वाह सीधा करो सीधा करो। वाह बहुत बढ़िया जेसीबी, थैंक यू ट्रेन की हेल्प करने के लिए। वाह ये देखो बहुत ही प्यारी सी ट्रेन है। वाह चलो ट्रेन को चला कर देखते हैं। वाह ये देखो कैसे चलती है। वाह ओ नो ये क्या हो गया, यहाँ पर तो ये देखो टैंक कार के ऊपर कैसे आ गई। ओ नो ये देखो यहाँ पर तो टैंक को ये देखो डायनासोर चला रहा है। ओ नो ये देखो पुलिस कार के ऊपर चढ़ गई है टैंक। ओ नो ये क्या हो गया, इसकी पिटाई करते हैं। ये तो बहुत खतरनाक जानवर है, ये तो डायनासोर मुझे लगता है। ओ नो ओ वाह ये देखो फौजी यहाँ पर है। वाह फौजी की हेल्प लेते हैं, चलो फौजी इसको मारते हैं, गोली मारो इसको जानवर को। ये देखो तुम्हारी टैंक चला रहा है, मारो इसको गोली। वाह
और मारो। वाह बहुत बढ़िया गोली चलाते हो। वाह थैंक यू फौजी, थैंक यू। ये देखो ये क्या हालत हो गई, ये देखो पुलिस कार को नीचे किया हुआ है। ये देखो जानवर चला रहा था टैंक को, ये चोरी करके आया होगा, जरूर इसने चोरी की है ये टैंक। ये देखो फौजी वो टैंक को चोरी किया है इसने। चलो चलो नीचे करो टैंक को। वाह ये देखो पुलिस कार को बच्चे चला रहे हैं, ये देखो छोटे छोटे पुलिस वाले इस कार को नीचे किया हुआ था। ये देखो बहुत बड़ी टैंक है। ये देखो जानवर भी, ये तो मर गया है, इसको फेंक देते हैं, दरिया में फेंक देते हैं। वाह ओ ये देखो यहाँ पर डोरेमोन ढोल बजाने के लिए आया हुआ है। वाह ये देखो वाह बहुत प्यारा ढोल बजाता है। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओ ये देखो यहाँ पर तो दो गुड़िया, वाह साइकिल चलाने वाली गुड़िया, तुम कहाँ देख रही हो? आगे देखो एक्सीडेंट हो जाएगा। चलो चलो आगे आ जाओ। ओ नो रुको रुको रुको, आगे मत आना। ये देखो यहाँ तो स्नेक सो रही है। ओ नो बहुत बड़ी स्नेक सो रही है। चलो चलो गुड़िया तुम पीछे पीछे जाओ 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 जाओ, पीछे जाओ पीछे जाओ, घर चली जाओ यहाँ से, यहाँ से स्नेक है। ये देखो बहुत बड़ी स्नेक है। ओ नो स्नेक को मारना होगा। देखते हैं यहाँ पर कौन आया हुआ है। ओ वाह ये देखो रिक्शा ट्रक के ऊपर ये देखो स्पाइडरमैन आया हुआ है, इसी की हेल्प लेते हैं। चलो स्पाइडरमैन मेरी हेल्प करो। ये देखो यहाँ तो स्नेक सो रही है अभी, वरना ये गुड़िया को नुकसान पहुंचाती थी। मारो इसको, मारो। वाह और मारो। वाह ये तो मर गई है लगता है मुझे। वाह थैंक यू स्पाइडरमैन, थैंक यू मेरी हेल्प करने के लिए। ये देखो तुम्हारी मिक्सर ट्रक तो बहुत अच्छी है। ये देखो स्नेक तो मर गई है। गुड़िया ऐसे अकेले नहीं आना चाहिए, अपनी मम्मी के साथ आया करो। वाह बहुत बढ़िया। ओ ये देखो ये तो डेम्पो ट्रक के ऊपर दो डक आई हुई है। तुम लोग सैर करने के लिए आए हुए हो लगता है मुझे। चलो चलो सैर करो, यहाँ से जाओ, यहाँ से, यहाँ स्नेक आई हुई है। ओ नो ये क्या हो गया, गुड़िया को क्या हो गया? ओ ये देखो ये तो मेरी वेन है। ये किसकी हालत, ये देखो नीचे तो गिटार भी है, ये कैसे हो गया? ओ ये देखो यहाँ पर तो शेर है, लगता है इसने ऐसा किया है। ये देखो गुड़िया के ऊपर वैन को उल्टा कर दिया। ओ नो ये तो बहुत खतरनाक शेर है, मुझे तो डर लग रहा है इससे। कोई हथियार देखते हैं। वाह ये तो बहुत खतरनाक हथियार है, इस हथियार को लेते हैं, मारते हैं इधर। ऐसा तुमने क्यों किया? मारो। वाह बहुत बढ़िया हथियार है। ये देखो ये क्या हो गया, ये तो वैन को उल्टा कर दिया। ओ नो ये देखो गिटार भी है इधर। वाह ये तो मेरी बेबी की गिटार थी। ओ नो गुड़िया को नीचे क्या कर दिया, ये देखो गुड़िया को उल्टा किया हुआ था इसने। ये देखो बहुत खतरनाक शेर है। ओ नो ये देखो यहाँ पर कार ने एक्सीडेंट कर दिया। वाह कार तुमने यार बहुत बहुत अच्छा काम किया है। वाह ये देखो यहाँ पर दो क्रोकोडाइल को नीचे किया हुआ है। वाह बहुत बढ़िया काम कर रही हो, बहुत बढ़िया। वो ये देखो जीप पे कौन आया हुआ है? वो ये तो बहुत प्यारा चूचू है। अरे तुम जीप पे क्यों बैठे हुए हो? तुम चोट खा जाओगे, तुम नीचे आ जाओ, तुम यहाँ बैठ जाओ। जीप पे नहीं बैठना चाहिए, ये तो बहुत बड़ी जीप है, तुम घर चले जाओ यहाँ से। वाह वाह ये देखो यहाँ पर तो एक ट्रैक्टर भी आई हुई है। वाह रूसी ट्रैक्टर, ये तो बहुत प्यारी ट्रैक्टर है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो ट्रैक्टर को चलाते हैं। वाह वो तो घर चली गई। वाह बच्चों ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। वाह।